गुड मॉर्निंग एवरी स्टूडेंट्स। आज हम हनी ड्यू बुक का जो चैप्टर 6 पढ़ रहे थे, दिस इज़ जॉर्डीज फन, उसका पार्ट 3 पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स आइए स्टार्ट करते हैं पार्ट 3। यहाँ से आपका ये 3rd पार्ट शुरू होता है। मूविंग डायरेक्टली इन फ्रंट ऑफ हिम startled him so that he tumbled backward. अपने सामने कुछ उसने हिलने की और कुछ चलने से वो इतना भौचक हुआ कि अचानक पीछे की ओर वो गिर गया। The fawn lifted its face to his. It is turned and its head with a wandering motion and shook him through with the stare of its liquid eyes. और हिरन के बच्चे ने अपना चेहरा उसकी तरफ उठाया और उसने अपना सिर एक चौड़ी हैरान कर देने वाली गति के साथ घुमाया और अपनी नम आंखों से घूरकर उसे क्या कर दिया, हिला दिया। इट वॉज क्वैबरिंग, वह कांप रहा था। क्वैबरिंग का मतलब होता है कांपना, नॉट भी करते रहे, क्वैबरिंग यानी कांपना। इट मेड नो एफर्ट टू राइज और रन, और इसने जो उठने या भागने का कोई भी प्रयास नहीं किया था। जॉर्डी कुड नॉट ट्रस्ट हिमसेल्फ टू मूव, और जॉर्डी जो है अपने हिलने पर विश्वास नहीं कर रहा था। ही विस्परेड इट्स मी, वह फुसफुसाया या मैं हूँ। द fawn lifted its nose, scenting him. हिरन शावक ने जो है उसे सूंघने के लिए अपनी नाक उठाई। सेंटिंग मने उसे सूंघने के लिए, सूंघना, सेंटिंग मने वो सूंघना, अपनी नाक उठाई। ही रीच्ड out one hand and laid it on the soft neck. उसने एक हाथ निकाला और उसकी नर्म गर्दन पर रखा। The touch made him delirious, और उसने जो है, डिलेरियस का मतलब होता है अत्यधिक उत्साहित। डिलेरियस माने एक्सट्रीमली एक्साइटेड, जिसे कहते हैं अत्यधिक उत्साहित। जैसे उसने जो उसको उसने गर्दन सूंघने के लिए अपने गर्दन को ऊपर किया। स्पर्श ने उसे उत्तेजित बना दिया। He moved forward on all fours until he was close beside it. He put his arms around its body. A light convulsion passed over it, but it did not stay. वह अपने चारों पैरों पर आगे चला। जब तक वह उसके पास नहीं पहुंच गया तब तक वो चलता गया, और उसने अपनी बाहें
उसके शरीर के चारों ओर रख दी और एक हल्का जो है कंपन ऊपर उस पर जो है कंपन जो गुजरा पर वह जो है बिल्कुल नहीं हिला। He stroked its side as gently as Thoxy one were a china deer, no, china deer, और वह उसके सिरों पर ऐसे दयालुता से हाथ फेरता रहा जैसे यह मिट्टी से बना हुआ एक चीनी हिरन हो तो टूट सकता है, ऐसा उस पर जो है हाथ फैला रहा था, हाथ फेर रहा था। एंड ही माइट ब्रेक इट स्किन वॉज वेरी सॉफ्ट, इसकी त्वचा बहुत नर्म थी, बहुत मुलायम थी। इट वॉज स्लिक, स्लिक स्लिक का मतलब होता है एक चमकदार, चिकना, यह एक चमकदार और साफ था। एंड हैड अ स्वीट सेंट ऑफ ग्रास, और इसमें घास की मोटी सुगंध थी। और वह ही रोज स्लोली एंड लिफ्टेड फॉन फ्रॉम द ग्राउंड, वह धीरे से उठा और हिरन लिफ्टेड द फॉन फ्रॉम द ग्राउंड, और बच्चे को जमीन से उठा लिया। इट्स लेग हंग लिम्पली, they were surprisingly long and he had to hoist the fawn as high as possible under his arm. उसकी टांगें कमजोरी के कारण लटक रही थी और बड़े वे हैरान करने लायक लंबी थी, और उसे हिरन के बच्चे को जितना ऊंचा मुमकिन हो सका ऊपर करना पड़ा, अपनी बाजुओं के नीचे उसको जो है करना पड़ा। He was afraid that it might kick and play outside and smell of its mother. उसे डरा था कि उसकी माँ की सुगंध आने पर, यह देखने पर कि वह जो है एंड ही हैड he strict and the clearing and pushed his way into the thicket, मनी वह एक मार और चाल और चिल्ला सकता था। It was different to fight Thog with his burden. उसने जो है एक सुनसान स्थल का घेराव किया और झाड़ियों में अपना रास्ता धकेल लिया, जहाँ उसको जो है उसके बोझ के साथ लड़ना मुश्किल था, ऐसा उसको लग रहा था।
The fawn's leg caught in the bushes, and he could not lifted his own his freedom. मनी झाड़ियों में अपना रास्ता धकेला, उसके बोझ के साथ लड़ना मुश्किल था. And the fawn let out in the tried to slide to face and prickling veins. और हिरन की टांगें झाड़ियों में फंस गई और वह अपनी खुद की स्वतंत्रता से नहीं उठ पाया. He tried to shade its face from prickling veins. Its head boarded off with his stride. His heart thumped with the marvel of its acceptance of him. He reached the trail and walked as fast as he could until he came to the instruction with the road home. और जैसे ही उसने अपने चेहरे को अंगूर के कांटेदार बेलों से बचाने का प्रयास किया तो उसकी लंबी वह जो है एक उसने लंबी टक भरने से उसके सिर के बाल भी हिलने लगे और उसके द्वारा उसे स्वीकार करने से उसका दिल अचंभे के साथ जोर से धड़कने लगा और वह पगडंडी पर पहुंचा जितना तेज वह चल सकता था और चला जब तक कि वह घर के लिए कटती हुई सड़क पर नहीं आ पाया. He stopped to rest, set the fawn down on its dangling legs and he wavered on them. और उसने जो है वह आराम के लिए रुका और हिरन के बच्चे को उसकी झूलती हुई टांगों के नीचे रख दिया. It wavered on them. He looked at him, bleated. और यह उन पर इधर उधर हिलता रहा और उसने उसकी तरफ देखा और मिमियाने लगा.